यपी ये कितना सुहाना दिन है और हम जा रहे हैं एक नई जगह क्या आप हमारे साथ जाओगे थोड़ा सा गाओगे क्योंकि हम चिडिया घर जा रहे हैं हाँ हाँ हम चिडिया घर जा रहे हैं अपने छोटे से सीडी के चिडिया घर में हमें किसी के अनुमती की ज़रूरत नहीं लगेगी ओ मैं कितना खुश हूँ भालू और ताकतवर हूँ और मैं मास और फल खाता हूँ उंट हम उंट बड़े हटे कटे होते हैं और ज्यादा तर गरम रेगिस्तान में रहते हैं हम दो प्रकार के हैं एक कुबड़ वाले और दो कुबड़ वाले हम बहुत दिनों तक भोजन या पानी के बिना रह सकते हैं चीता मैं कितना सुन्दर हूँ मैं जग में साथ से तेज दोड़ता हूँ और ज्यादा तर आफ्रिका की जंगलों में रहता हूँ मगरमाच अरे बच्चो मैं हूँ मगरमाच सारे जानवर मुझसे डरते हैं क्योंकि मैं उन्हें कच्चा खा सकता हूँ मैं धरती पर भी चल सकता हूँ और पानी में भी तैर सकता हूँ मेरे दान बड़े और नखीले होते हैं और जबड़ा बड़ा ही तकतवर मैं गरम जगहों में रहना पसंद कता हूँ हाथी बच्चे लोग कैसे हैं आप मैं हूँ हाथी धरती पर चलने वाला सबसे बड़ा जानवर मैं एक ट्रक से भी ज़्यादा भारी हूँ मेरी लंबी नाख हैं जिसे आप सून कहते हो मैं रोज बहुत सारा खाना खाता हूँ जग में दो तरह के हाथी होते हैं एक जो आफरिका में रहता है और दूसरा जो एशिया में रहता है लोमडी मैं हूँ योरप में पाई गई रोमदार जानवर मैं कुछ कुट्टे की तरह लगता हूँ मैं बड़ा लजीला जानवर हूँ और छोटे अन्य जानवरों को खाता हूँ जिराफ आप मुझे यानी धर्ती पर के साबसे लंबी जानवर को तो जानते ही हो जिराफ मैं एफरिका में रहता हूँ मेरी लंबी गर्दन से मैं पेडों की साबसी उपरी पत्तों को खा सकता हूँ यह पत्ते बड़े मीठे होते हैं यह साब क्योंकि मेरे पास है लंबी गर्दन और लंबे पैर गोरला हाँ बच्चो मैं हूँ गोरला मैं थोड़ा मनुष्य जैसा लगता हूँ और कभी-कभी वैसे ही चलता हूँ पर मैं मनुष्य से जादा ताकतवर हूँ मैं डरावना लगता हूँ पर असल में मैं डयालू हूँ मैं आफ्रिका के जंगल में रहता हूँ और फल और बेरी खाता हूँ हिप्पो पाटमस रोली पोली गोल मटोल मैं हूँ हिप्पो और मैं हूँ आफ्रिका से मैं पानी में रहना पसंद करता हूँ पर मुझे तैरना नहीं आता मैं बहुत सारा घास खाता हूँ खरगोश हेलो मैं हूँ छोटा पर तेज दौर देर वाला खरगोश मैं तेजी से भागता हूँ ताकि मुझे बड़े जानवर पकड़ कर खाना सके मेरा भाई शशांग एक पालतू जानवर है मेरे लंबे कान से मैं बड़े दूर तक्का सुन सकता हूँ मुझे लोग मनोहर कहते हैं क्या आपको भी यही लगता है झाल झाल झाल